दोस्तों कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ खुश होंगे। एक मैंने वीडियो बनाई थी दोस्तों टाटा नेक्सॉन की रेटलिंग नॉइज़ इन सस्पेंशन के ऊपर, जिसके अंदर टाटा नेक्सॉन जो है कई बारी जब गड्ढों में जाती है तो आगे से आवाज़ आती है। अब वो प्रॉपर क्या आवाज़ है, किस तरीके से आवाज़ है, अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो आप आई बटन पे जाइए, वहाँ पे जा कर के वो वीडियो देख लीजिए ताकि आपको प्रॉपर पता चल सके कि वो प्रॉब्लम क्या है। अब ये वीडियो बनाने का रीज़न क्या है, लॉजिक क्या है दोस्तों? वीडियो बनाने का लॉजिक ये है कि मैं जब अभी हाल फिलहाल अपनी गाड़ी को सर्विस स्टेशन पे टाटा के सर्विस सेंटर पे लेकर के गया तो मुझे एक सब्सक्राइबर मिले। उन्होंने मुझे बताया कि टाटा सर्विस सेंटर वाले ये प्रॉब्लम समझ ही नहीं रहे उनकी, कि जो सस्पेंशन के अंदर नॉइज़ आती है तो वो पता ही नहीं चल रहा उनको कि भाई कौन सा पार्ट लगाना है। उन्होंने मेरी वीडियो भी दिखाई तब भी उनको इतना नहीं समझ आ रहा था। तब मुझे उन्होंने बताया कि लोग काफ़ी परेशान हैं और वो बोल रहे हैं कि आप हमें पार्ट का कोड बताओ, उस जो पार्ट मैंने लगवाया उसका कोड नंबर बताओ तो हम लगाएं। तो दोस्तों इसलिए मैंने वीडियो बनाई है ताकि आप टाटा सर्विस सेंटर में जाएं और अगर आपके भी गाड़ी के अंदर सेम प्रॉब्लम है तो आप जो है ये वाला पार्ट कोड जो मैं आपको बता देता हूं, और इसके अलावा जो है इनवॉइस भी मैं आपको दिखा देता हूं। ये मेरा इनवॉइस है और इसका पार्ट जॉब कोड है दोस्तों 544232307704 और इसका जो पर्टिकुलर्स है इसका नाम है स्प्रिंग सीट। तो ये अगर आप जो है पार्ट या जॉब कोड अगर आप जा कर के सर्विस सेंटर में बताएंगे तो डेफ़िनेटली वो आपकी हेल्प कर पाएंगे। और उसके अलावा मैं ये जो इनवॉइस है ये भी आपको वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ ताकि आपको कुछ भी प्रॉब्लम ना हो। आप जा कर के ये वीडियो उनको दिखाइए और अगर आपकी गाड़ी में भी इसी तरीके से रेटलिंग नॉइज़ आती है सस्पेंशन में, आगे फ्रंट सस्पेंशन में, तो ये वाला पार्ट आप जा कर के लगवाइए। उसके बाद कैसे भी गड्ढों में गाड़ी आप कुदाइए, कुछ प्रॉब्लम नहीं देगी दोस्तों। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, छोटा सा वीडियो है सिर्फ उन लोगों के लिए जिनको टाटा सर्विस सेंटर में प्रॉपर हेल्प नहीं मिल पा रही है या परेशान हो रहे हैं, उन लोगों के लिए दोस्तों। तो आप कमेंट करके बताइए कि क्या इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई, या कोई और भी आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं इस रेटलिंग नॉइज़ के ऊपर दोस्तों। तो दोस्तों ये था मेरा छोटा सा वीडियो और नेक्स्ट अपने जल्दी ही किसी ऐसे वीडियो के अंदर मैं हाज़िर होने वाला हूँ जिसके अंदर मैं एक रिव्यू या एनालिसिस या कोई कंपैरिजन लेके आने वाला हूँ दोस्तों। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों हैव अ नाइस डे, हैव अ नाइस टाइम। जय हिंद।